दिल्ली से जयपुर के लिए सीधी ट्रेन का इंतजार कर रहे शेखावाटी के लोगों के लिए ठीक 8 साल बाद अच्छी खबर आई है। रेलवे ने सप्ताह में 3 दिन चलने वाली दिल्ली सराय से रिंग्स तक चलने वाली ट्रेन को जयपुर तक चलाने का निर्णय लिया है। इसके साथ ही दिल्ली से जयपुर तक सीधी ट्रेन शेखावाटी के लोगों को मिल गई है। अंतिम बार यह ट्रेन 2011 में चली थी। इसके बाद गेज परिवर्तन का काम शुरू हो गया था। ठीक 8 साल बाद दिल्ली से जयपुर के बीच ट्रेन चली है। अभी यह ट्रेन त्रिसाप्ताहिक है। बहुत जल्द इस ट्रैक को दिल्ली ट्रेन का तोहफा भी मिलेगा। त्रिसाप्ताहिक ट्रेन के चलने से झुंझुनू लोहारू के लोगों को काफी फायदा होगा। यह ट्रेन 5 नवंबर की रात को दिल्ली से चलकर झुंझुनू पहुंचेगी। दरअसल सराय रोहिल्ला से रिंगस के बीच सप्ताह में 3 दिन ट्रेन चलती है। यह सीकर तक चलती थी और 17 घंटे सीकर में खड़ी रहती थी। कुछ समय पहले इसे रिंगस तक किया गया था। जयपुर सीकर का रिशियारस होने के बाद रेलवे ने दीपावली पर इस ट्रेन को हॉलिडे स्पेशल बनाकर चलाया था। हॉलिडे के स्पेशल के रूप में यह ट्रेन शनिवार की रात को सराय रोहिल्ला से चलकर सुबह जयपुर पहुंचेगी और शाम को जयपुर से चलकर सराय रोहिल्ला पहुंचेगी। 5 नवंबर से इसे 3 दिन तक नियमित रूप से सराय रोहिल्ला से जयपुर तक किया गया है। ट्रेन को जयपुर तक बढ़ाने से झुंझुनू के लोगों को बड़ी राहत मिलेगी। शनिवार रात को 10:25 पर सराय रोहिल्ला दिल्ली से चलकर रात 3:35 पर झुंझुनू पहुंचने वाली ट्रेन रविवार 5:10 पर सीकर तथा सुबह 6:13 पर रिंगस पहुंचेगी। यहां से यह ट्रेन रवाना होकर 8 बजे जयपुर पहुंचेगी। वापसी में यह ट्रेन शाम को 7:10 पर जयपुर से चलकर 8:40 पर रिंगस तथा 9:55 पर सीकर पहुंचेगी। रात 10:15 पर यह ट्रेन सीकर से रवाना होकर 11:22 पर झुंझुनू पहुंचेगी और सुबह 5:40 पर दिल्ली सराय रोहिल्ला पहुंचेगी। झुंझुनू रेलवे स्टेशन अधीक्षक बजरंग सिंह शेखावत ने बताया कि यात्रियों की सुविधाओं को भी ध्यान में रखते हुए यह शेड्यूल तैयार किया गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, राजस्थान न्यूज।